मुन्नी जी, प्लीज पिक अप द कॉल। मुन्नी जी, आप क्या कर रहे हैं? किसी ने आपको दिल से याद किया है, किसी को आपसे बात करना है। मुन्नी मैम, आप क्या कर रहे हो? किसी को आपसे जरूरी बात करना है, इसलिए आपको कॉल कर रहे हैं। तो कृपया करके जल्दी से फ़ोन उठाइए और बात कीजिए। मुन्नी मैम, प्लीज पिक अप द कॉल। मुन्नी मैम, आप कहाँ पर बिजी हो? किसी को आपसे जरूरी बात करना है, इसलिए आपको कॉल किए हैं। सब कृपया करके जल्दी फ़ोन उठाइए और बात कीजिए।